हेलो मिस्टर अस्सू, आपके जान का कॉल आ रहा है मिस्टर अस्सू। प्लीज़ पिक अप द फोन। आपके जान आपसे कुछ कहना चाहते हैं मिस्टर अस्सू। कृपया करके अपना कॉल रिसीव कीजिए। आपके जान का बहुत ही समय से कॉल आ रहा है मिस्टर अस्सू। प्लीज़ पिक अप द फोन। आपका बहुत ही अर्जेंट कॉल आ रहा है मिस्टर अस्सू। कृपया करके अपना कॉल रिसीव कीजिए। आपका फ़ोन बहुत ही समय से बज रहा है मिस्टर अस्सू। कृपया अपना फ़ोन उठा लीजिए, उससे बात कीजिए। आपकी जान आपको तहे दिल से कॉल किए मिस्टर अस्सू। प्लीज़ कॉल उठाइए और उससे बात कर लीजिए।